ऑनलाइन किसान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। किसान भाई ट्रैक्टर बिका हुआ है। ट्रैक्टर जो फार्म ट्रक 50 किसान भाई है। थोड़ा मॉडल पुराना है लेकिन सस्ता भी ट्रैक्टर किसान भैया। कंडीशन बिल्कुल एवन का है, बिल्कुल साफ़ सुथरा है किसान भैया। किसान में वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी का बटन दबा दें किसान भैया। ट्रैक्टर जो है बहुत ही अच्छी कंडीशन है किसान भैया। ट्रैक्टर है ये फार्म ट्रक 50 है। कंडीशन बिल्कुल एवन का है, बिल्कुल साफ़ सुथरा है किसान भैया ट्रैक्टर ये। और ट्रैक्टर के पूरे कागज़ कंप्लीट है किसान भाइयों। ट्रैक्टर के आगे वाला पहिया जो है 6/16 के है, जो कि अभी 45% टायर बच रहे हैं आगे वाले किसान भैया। और पिछले वाले टायर इसके 13/6/28 के लगे हुए हैं, जो कि अभी 70% टायर बच रहे हैं। ट्रैक्टर बिल्कुल बढ़िया है, बिल्कुल अच्छी कंडीशन का किसान भैया ट्रैक्टर है। और किसान भैया ट्रैक्टर जो है ये मॉडल की बात कर ले, ट्रैक्टर जो है ये 1998 मॉडल ट्रैक्टर किसान भैया है। और ट्रैक्टर जो है मिडिल गियर बॉक्स में ड्राइव ब्रेक है, सिंगल क्लच सादा स्टीयरिंग वाला ट्रैक्टर किसान भैया। साथ में छतरी भी लगी हुई है ट्रैक्टर की किसान भैया। और ट्रैक्टर का जो दाम है मात्र 75,000 रुपये में ट्रैक्टर सेल हो रहा है किसान भैया। और ट्रैक्टर जो बिकाऊ है ये अमरोहा उत्तर प्रदेश में बिकाऊ है किसान भैया। कंडीशन बिल्कुल एवन का है, साफ़ सुथरा है किसान भैया।